वेलकम टू आवर माय ईटिंग चैलेंज फनी ईटिंग चैलेंज इंदा की आइरन ईटिंग चैलेंज रे किचन का खास मैन है खास पक्षी जेना कि देखि पारे आप पाके एमते कुरकुरी होची पॉपकॉर्न रो फास्ट के बिस्कुट के होची और रोटी होची जेना कि हमें खामु और ये हवा ताके पनिशमेंट दिया हवा एला इरा खावा तरीकाटा होची आजला मैं वीडियो बने दिन के दिन बोले बिना हाथ में से खाली खाएंगे हमें तो मजा भी लगा आंखों की पहला मैं स्टार्ट करूँ बिस्कुट नु बस मैं दे ना के पाला खाना की खाना की जाना रेस्ट्रिक्शन देखो दे जला और कुछ पाला आगे है ना बिना हाथ में खावा तो स्टार्ट करूँ एंजॉय करूँ और वीडियो भल लगे लाइक कर देवे सब्सक्राइब कर देवे तो ठीक है हमें स्टार्ट कर दूँ किसी ना घुमाओ तो कमा 1 2 3 स्टार्ट हाथ लगाने ना
डाल देना रे ଯେନ୍ତା କି ଦେଖିଲେ ମୁଇଁ ସବୁ ଖାଇସାରିନ ସଞ୍ଜୟ ଖାଇଲା ପାରଲା ଖାଲି ସେ ବିସ୍କୁଟ ପୁଡ଼ି ଖାଇଲା ବାକି ଖାଇନା ପାରଲା ମୋ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଗଲା देर बार ପାଟେ କୁରକୁରି ବି ଆଉ ରୁଟି ବି ସୁନ୍ଦର ହେଇଗଲା वेला को तो भी फाली के तो हवा तक भी आ गया आओ बोले पूरा आपके इनाम दिया तो जेन्ता कि देखले आज जेना संजीव सुगर है मुझे बोली तो पनिशमेंट तो अच्छे रेसुन मुड़े अटका है और बाकी सब खावा ना खावा तो नहीं बाकी से खावा ही खावा केते कोल खावा ही दिए ना बाकी ते खा भी कोल खावा मेरा खा संविधान मिली थी सहभाग छोड़वा एक्चुअली क्या लगे से मोटा आ जाएगी पेट्रोल के लगे अरे उधर लंबे तो हम बात के तो पे हम वैसे खावा तो दूसरा को है सफल लगा एक्सरसाइज करवा रहा है पनिशमेंट के कम बोली क्या ना अरे आवाज खाए तो क्या बोले पनिशमेंट है क्या तो नहीं है पनिशमेंट है रेशुन के सब ना खाए इतनी खावा खावा और रेशुन खराब है कोलेस्ट्रॉल ले बोले मतलब कोलेस्ट्रॉल बड़ी जो है एक्चुअली हमें जितना भी जोशी ना जितना भी पनिशमेंट दे रहा है सर हमने खराब जिनिस नहीं लगे मैंने देवर कौन लगी सर मजा करला ये कोलेस्ट्रॉल फ्री कोसी ये तो तो वीडियो देखुन तो भल लगुवा भल लगे बेले सब्सक्राइब कर देवे और आमर एंता नया नया वीडियो देखा लगे आम बेल आइकन के दबाई देवे और ऑल रे सेटिंग रखिदे समय तो जगन्नाथ साहेब का ट्रेन बहुत भी हवा देखो सब उनको भी सब भल है जल्दी देखो चार को लगा सुन हो ठीक है यदि बेसी खेले जॉब खेले खराब है गरम हो जाएगा जिंदगी में भी हम बचो चलवा काम दवा के लिए काम करो आओ वीडियो भल लगा के सब्सक्राइब करबे लाइक करबे कमेंट दे देबे और आके टिके शेयर भी करबे और परिवार फ्रेंड देखि पारे बनी भी होचे तो आज वीडियो बिना रखियो थैंक यू धन्यवाद।